नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। आज मैं आपको डाबर हनी टच सिरप के बारे में जानकारी देने वाली हूँ। हम इसमें बात करेंगे कि जो हनी टच सिरप है ये किन चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, इसकी डोज क्या है, इसमें क्या कॉम्पोजिशन पाया गया है, क्या इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी होता है। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हनी टच सिरप है जो वो डाबर कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया गया है। ये एक हर्बल खांसी की औषधि है। इसका किसी भी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये क्लिनिकली प्रमाणित हो चुका है। जी आपको खांसी को जल्द ही आराम दिलाती है और बिना सुलाने वाला फॉर्मूला भी इसमें पाया गया है। मीन्स इसमें नॉन ड्राउजी फार्मूला पाया गया है। आपने देखा ही होगा कि मार्केट में कई तरह के कफ सिरप पाए जाते हैं जिसको लेने के बाद आपको कभी कभी सुस्ती या फिर नींद आने लगती है। सो हनी टच एक ऐसा फार्मूला है जिससे आपको नींद या सुस्ती नहीं आएगी। और इसमें हनी युक्त फार्मूला भी पाया गया है, मतलब कि ये मीठे टेस्ट में आता है। ये एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसमें तुलसी, मलट्ठी एवं वनस्पति के गुणकारी तथ्य भी पाए गए हैं। अब इसके कॉम्पोजिशन की बात कर लेते हैं कि इसमें क्या क्या पाया गया है। इसमें हनी, तुलसी, मुलट्ठी, सुंठी और वनस्पति पाया गया है। इसके अपने अलग अलग से वर्क हैं, जैसे कि हनी जो है वो रिलीव करता है कफ और थ्रोट इरिटेशन को। मीन्स आपकी कफ को दूर करता है और आपके गले में होने वाली खिचखिच को भी दूर करता है। तुलसी ये एक एंटीट्यूसिव है। आपको थोड़ी थोड़ी देर के बाद होने वाली खांसी को ये रोकता है। मुलट्ठी सोर थ्रोट रिलीवर, आपके गले में किसी भी तरह के छाले हो गए हों या फिर जख्म हो गए हों उसको ये ठीक करता है। सुंठी रिलीव्स कफ, ये भी खांसी को दूर करता है। वनस्पति स्पेक्टोरेंट, ये आपके गले में फंसी हुई बलगम को सॉफ्ट और स्मूथ कर बाहर निकालने में मदद करता है। इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस है 99 रुपीज़। हनी टच सिरप है ये एक सेफ एंड इफेक्टिव है और नॉन अल्कोहल है, मतलब इसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। नॉन एडिक्टिव फार्मूला, इसका मतलब ये है इसको लेने के बाद आपको किसी भी तरह की एडिक्शन नहीं होगी। इंडिकेशंस क्या है इसकी? ये कफ को दूर करता है और थ्रोट की इरिटेशन को दूर करता है। डोज, इसकी डोज है चिल्ड्रन में इसको 1 टीस्पून 5 ml दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं। अडल्ट में 2 टीस्पून 10 ml 3 से 4 बार दिन में दे सकते हैं। और एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन, मीन्स आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार भी इसको ले सकते हैं। शेक वेल बिफोर यूज, स्टोर इन कूल ड्राई प्लेस अवे फ्रॉम सनलाइट। इसको यूज़ करने से पहले आप हमेशा इसको शेक कर लें, क्योंकि इसमें कुछ आयुर्वेदिक औषधि पाए गए हैं जिसके कारण ये गाढ़ा होता है। इसको हमेशा कूल एंड ड्राई प्लेस पर ही स्टोर करना चाहिए और सनलाइट से दूर रखना चाहिए। इसके नीचे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है और टोल फ्री नंबर भी दिया गया है जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ये तो था डाबर हनी टच जो कि कफ के लिए होता है। इसमें एक और भी चीज़ पाई गई है। अब इसकी न्यू पैकिंग आ गई है जिसमें डाबर हनी टच हॉट सिप आता है। काढ़ा इसका कड़वेपन में भी ये आता है जो कि इंस्टेंट आयुर्वेदिक काढ़ा होता है। जैसे कि पुराने ज़माने में हमारे घर में बड़े बुजुर्ग हमको जड़ियों बूटियों से काढ़ा बना कर देते थे। अब डाबर कंपनी ने इसका हॉट सिप भी बना दिया है जो कि आपको रिलीव करता है कफ और कोल्ड में। ये दोनों चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं।
लास्ट में मैं आपको बता देती हूँ कि ये अंदर से किस तरह की पैकिंग में आता है। डाबर हनी टच जो कफ सिरप है वो कांच की शीशी में आता है और इसमें 100 ml की पैकिंग आती है। इसका मेन बेनिफिट ये है कि इस कफ सिरप को किसी भी एज ग्रुप में दिया जा सकता है। इसको बच्चों को भी दे सकते हैं और बुजुर्गों को भी दे सकते हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की अपडेशन आपको मिलती रहे। अगर आपको किसी और टॉपिक पर या फिर मेडिसिन पर इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताना। धन्यवाद।